ओ बदनर नमक कुत्ते, अभी टेबल साफ किया था तो इसलिए चढ़ गया बैठ के। गंदे पैर लेके बैठ जाता हूँ मैं। सोफे पे बैठा तेरे समझ में नहीं आ रही थी? कोई नया पर्सपेक्टिव चाहिए था तुझे? ओ कुत्ते, भावना कहाँ है? शशांक आया हुआ? चल जा फिर दबाओ नीचे।